हंसते हुए चेहरों के पीछे लाखों गमों को छुपा रखा होता है इन सितारों ने। खुद में हजारों कहानियों और हजारों सवालों के जवाब लिए बॉलीवुड की दुनिया का एक ऐसा किरदार है रेखा। मेहनत और लगन से भरे सफर के बाद आज रेखा शोहरत और सफलता की शिखर पर है। रेखा के जीवन में कई ऐसे भी पड़ाव आए जहाँ लव, शक और फरेब था, फिर भी रेखा ने तमाम चुनौतियों का सामना करते हुए एक मिसाल लोगों के सामने रखी। बहुत सारे अवार्ड शोज और इवेंट्स में आपने देखा होगा कि रेखा और अमिताभ एक दूसरे का सामना क्यों नहीं कर पाते। दोनों के बीच में ऐसी कौन सी दीवार है जो दोनों ने खड़ी कर रखी है, जिसके पार दोनों में से कोई नहीं जाना चाहता। 80 के दशक की सबसे चर्चित जोड़ी अमिताभ रेखा आज उम्र के उस पैदान पर है जहां सारे गिले शिकवे भुला दिए जाते हैं। रेखा की जिंदगी में प्यार ने तो यूं कई बार दस्तक दी, लेकिन जिस हमसफर की उन्हें जरूरत थी वो कभी नहीं मिल सका। रेखा ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म सावन भादो से की थी। इस फिल्म के दौरान पहली बार रेखा का नाम किसी के साथ जुड़ा था, वो थे नवीन निशल। हालांकि जितना जल्द ये रिश्ता बना उतना ही जल्दी टूट भी गया। ऐसे ही रेखा के जीवन में लोगों के आने जाने की शुरुआत होती रही। इसके बाद एक सिलसिला ऐसा शुरू हो गया जो अभिनेता विश्वजीत और विनोद मेहरा के साथ भी रेखा का नाम जुड़ा। लेकिन कहते हैं कि सच्चा प्यार आपकी जिंदगी बदल देता है, कुछ ऐसा ही हुआ रेखा के साथ। रेखा के बाकी प्यार भरे नगमों ने जहाँ उन्हें दर्द के सिवाय कुछ नहीं दिया, तो वहीं अमिताभ के साथ उनके अफेयर ने उनकी जिंदगी बदल दी। अमिताभ तो रेखा के दीवाने थे, पर इस प्यार ने रेखा को भी पूरी तरह से बदल दिया था। अमिताभ रेखा के लिए गोल्डन बॉय साबित हुए। कभी मोटी और कभी सांवली सी दिखने वाली रेखा अमिताभ के प्यार में बॉलीवुड की सबसे सुंदर और बेहतरीन अभिनेत्री के रूप में उभरी। अमिताभ पर अपने हुस्न का जादू चलाने के लिए रेखा पूरी तरह खुद को बदल चुकी थी। दोनों के बीच की केमिस्ट्री के कारण दोनों की फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। अचानक आया वो लम्हा जब रेखा ने अमिताभ को छोड़ बिजनेसमैन मुकेश अग्रवाल से शादी की, लेकिन शादी के एक साल बाद ही मुकेश ने आत्महत्या कर ली और तब से आज तक रेखा ने तन्हा ही जिंदगी काट ली। ब्यूरो रिपोर्ट, टीम इंडियन फिल्म हिस्ट्री। फॉर मोर अपडेट्स प्लीज सब्सक्राइब इंडियन फिल्म हिस्ट्री।